ये माउस का जो क्लिक है, अगर वो ठीक से काम ना करे, ठीक से क्लिक ना हो, हम फिर से एक बार दिखा देते हैं कि कैसे इसका क्लिक्स जो है ये, तो आप देख सकते हैं इसका जो ये वाला क्लिक है ये ठीक से काम नहीं कर रहा है। क्लिक साउंड कैसे चेंज हो गया है, अभी एकदम क्रिस्प क्लिक हो रहा है।